यकीन मानिए दोस्तों, इस देसी दवा के पीने के बाद आपको खांसी जुकाम की दवा कभी नहीं लेनी पड़ेगी। अदरक, कच्ची हल्दी और आंवले को अच्छी तरीके से आपको भून लेना है और इसके बाद इसे जो है भूनने के बाद इसके छिलके निकाल लेना है। छिलके निकालने के बाद बारीक बारीक कट कर लेना है। कट करने के बाद इसे जो है मिक्सी के जार में डालने के बाद इसमें तुलसी पत्ता डालकर इसका बारीक पेस्ट तैयार कर लेना है। बारीक पेस्ट तैयार करने के बाद इसमें देसी गुड़ डालना है, बारीक कर लिया गया है। उसके बाद इसमें देसी घी डालकर इसे जो है भूना गया 2 मिनट तक। फिर गुड़ डाल दिया गया। अच्छी तरीके से गुड़ गल जाने के बाद गैस फ्लेम आपको बंद कर देना है। इसमें काली मिर्च और अजवाइन को अच्छी तरीके से भूनने के बाद पीस लेना है। पीसने के बाद इसे डालकर इसमें शहद मिला देना है। शहद मिलाने के बाद इसे आपको 3 टाइम लेना है। सर्दी खांसी जुकाम को जड़ से भगाए। इस वीडियो को लाइक करके जरूर जाएं।